अरे अरे प्रैंक हो रहा था। हाल चाल है आप लोगों के। आज हम बात करने वाले हैं हॉर्न प्रैंक वीडियो की। प्रैंक वीडियो में मजे तो बहुत आते हैं पर इसमें जूते भी बहुत पड़ते हैं। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट प्रैंक। मैं तो डरेगी मतलब कर तो ऐसे रही है जैसे कहीं भूत देख लिया हो। एक होल नहीं तो बचा है और क्या, क्यों छोटू? ठीक है ना, एक होल नहीं तो बचा है। मेरे को देखो, मेरे को डर लगता है क्या? क्यों छोटू? पता है डर लगता है क्या मेरे को? तुम्हारी तो खुद फट जाती है होने से, तुम क्या दूसरों को ज्ञान पेल रहे हो? अबे दूसरों के सामने थोड़ा ना बोलते पगली फिल्म। नो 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 नो। अरे अरे हम लोग एक शताब्दी है, राजधानी एक्सप्रेस है, दोनों एक्सप्रेस जा रहे हैं, हॉर्न बजा रहे हैं, नहीं तो आप पापड़ हो जाएंगे, सपाट हो जाएंगे आप। नहीं हॉर्न बजाएंगे तो आप पापड़ हो जाता, सपाट हो जाता, सपाट हो जाता। अरे कुछ नहीं होता, कुछ नहीं होता। हॉर्न नहीं बजाएंगे तो ऐसे हॉर्न बजाना पड़ता है, ऐसा हॉर्न बजाना पड़ता है, नहीं तो आप पापड़ हो जाता। सेकंड प्रैंक। बात बता रहा हूँ, ध्यान सुन लो। ये प्रैंक वीडियो बनाने वाले ना कहीं पे पहुंच जाते हैं, तुम हगने बैठोगे ना, फिर भी आके वहाँ पे आके बकचोदी करके फिर बोलेंगे, तुम उनको जूते देने लगोगे, फिर बोलेंगे भैया भैया प्रैंक हो रहा था। जैसे कभी तुमने देखा रेलवे स्टेशन पे इनने तो हॉर्न बजा दिया। अब अभी पार्क में भी थोड़ा ना जिन देंगे, नहीं हम नहीं जिन देंगे पार्क में भी, हम वहां पे भी आएंगे हम, क्योंकि हम बेशरम है हम। हाँ। थर्ड प्रैंक। अच्छा नहीं लगा? प्रैंक प्रैंक क्या होता है? बेड़े बेड़े तुम्हें तो क्या बताए हम, कांड करके बोल रहा हूँ। अच्छा नहीं लगा? भैया भारतीय नारी बहुत समझदार है, समझ गई। प्रैंक कर रहा लौंडा, लौंडा प्रैंक कर रहा है। फोर्थ प्रैंक। अरे भाई क्या कर रहे हैं? क्या कर रहे हैं? क्या मतलब? आएगा तो तेरा मशीन बंद हो जाएगा अभी। अरे अभी तक अरे टॉयलेट करने का जगह है भाई। आप बजाएंगे तो आलू से कैलकुलेट करेगा। क्या कर हाँ? क्यों करेगा? क्यों करेगा? टॉयलेट करेगा इधर भाई। तो बजा आलू ज्यादा का कैलकुलेट करेगा। पागल है भाई, ऐसा इसको बोल के फायदा नहीं भाई। बोलना जितना बजाएगा उतना टॉयलेट करेगा। छोड़ छोड़ दे, छोड़ दे, छोड़ दे। पब्लिक प्लेस में बाथरूम करना बहुत ही गलत है। घर में शौचालय बनाओ, घर में मुँह तो कितना मुँह तो बाहर ला दोगे, बाहर ला दो। पब्लिक प्लेस में बाथरूम मत करो। स्वच्छ भारत का इरादा कर लिया हमने। जो भी ये पब्लिक प्लेस बाथरूम करता है उसके साथ ये होना चाहिए, उसकी मतलब हॉर्न न बजाना चाहिए। फिर ये पगला इंसान मिल गया, तुम बजाओ हॉर्न, हम और मुतेंगे। नहीं हम और मुतेंगे, तुम बजाओ हॉर्न। ये भी बापड़े परेशान हो गए। चलो भैया घर चलते हैं। ये तो है ही सही भैया। फिफ्थ प्रैंक। ये क्या है? वो डर भी रही है, पूरा मुंह फाड़ लेगी, और हंस भी रही है, ही। क्या है ये? कुछ भी। বাজা বাজা রাও, বাজা বাজা রাও। হঠাৎ করে এখানে সামনে এসে বাজা বাজা মানে मेरा मर्जी में बाजा बजा কি মেরা মাটি হিন্দিটা কি? अरे भाई আরে এসে মানে अरे भाई प्रैंक हो रहा है, प्रैंक हो रहा है भाई, प्रैंक हो रहा है भाई, प्रैंक हो रहा है, प्रैंक हो रहा है। उधर देखो कैमरा चल रहा है। प्रैंक ক্যামেরাম্যান কোথায়? ক্যামেরাম্যান কোথায় বল? मैंने शुरू में कहा था, पहले पास हो तब बताता हूँ, पास आ जाओ। मैंने शुरू में कहा था कि प्रैंक वीडियो बनाने जूते बहुत पड़ते हैं, अब दूर जाओ। बोला था, अब बच गया ये जूते खाते खाते, उससे हमें क्या। लेकिन तुमने कुछ देखा नहीं देखा? जो शुरू वाला लोंडा तो वो कितना उठा था, क्यों रहा प्रैंक वीडियो बनाएगा, प्रैंक वीडियो बनाएगा। शुरू में कैसे डर गया था? अब तो देखो ऐसा क्यों होता है, लड़कियों के सामने लड़के फार्म में क्यों उठते हैं? क्यों क्यों? फ्रेंड वीडियो पसंद है, वीडियो को लाइक करो, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो, और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर दो, और वीडियो को शेयर करो कि पता चले लोगों को प्रैंक वीडियो बनाने से जूते जरूर पड़ते हैं। अगली वीडियो आने वाली है हॉरर प्रैंक वीडियो पे, तो वीडियो के लिए
देखने के लिए थैंक यू। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में हॉरर प्रैंक के साथ। चलो।